फिल्मों के साउंड इफेक्ट आखिर कैसे बनाए जाते हैं इस वीडियो में देखो। सबसे पहले फिल्मों में घोड़े दौड़ने की आवाज को कुछ इस तरह से पत्थरों की हेल्प से रिकॉर्ड किया जाता है। नंबर 2, मूवीज में आप जो पटाखों की आवाज सुनते हो उसे कार को बैलून के ऊपर चलाकर रिकॉर्ड किया जाता है। नंबर 3, मूवीज में जब ज़ॉम्बीज किसी को काटते हैं तो उस आवाज को टमाटर को चबा कर निकाला जाता है। नंबर 4, एयरक्राफ्ट के उड़ने की आवाज को ऐसे कार्डबोर्ड और टायर की मदद से निकाला जाता है। नंबर 5, मूवीज में जो बारिश की आवाज आप सुनते हो उसे पॉलीथीन की हेल्प से कुछ इस तरह से निकाला जाता है।